अगर टाइम पीस के कोई भी मॉडल में बजर साउंड लो है तो पहले डायरेक्ट बजर मत चेंज कीजिए, पहले साउंड सुने और बजर साउंड लो है जैसा कि इस टाइम पीस में है, ये भी लो साउंड आ रहा है, तो उसके ऊपर बजर के ऊपर ऐसा स्ट्रोक मारे तो साउंड बढ़ जाएगी। तो इसमें क्या है, साउंड बढ़ जाती है तो चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है।